एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पाखे अच्छे बड़ कर सूचना अनुसार बंगोपसागर सृष्टि होती लघुचाप आज अवपात रूपन यहाँ 23 रु आरंभ वर्षा फल एथर भिजु दशहरा पूजा ठार भसाणी पर्यंत वर्षा लगी रही आकलन कर दक्षिण पश्चिम और संलग्न दक्षिण पूर्व बंगोपसागर आज सका लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होती आगु राज्य केते प्रतिशत वर्षा रही कौ कौ जिले में बिजुड़ी घड़घड़ी सहित वर्षा संभावना अधिक रही भिडियो सब अपडेट जाना पूर्व भिडियो गोटे लाइक करूँ सांगसाथी मानक बहुमात्रा सेयार करूँ जदि आम चैनल आप प्रथम थर भिडियो देखते चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ जहाँफल जेकोसी पाणीपागर लाटेस्ट अपडेट आपण सर्वप्रथम पाइपर बर्तमान मिलता सूचना अनुसार लघुचाप से अंचल सक्रिय रही है सह जड़ित घूर्णिबलय वायुमंडल स्तर पर्यंत विस्तारित रही लघुचाप 22 तारिख बेड़ को पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अधिक घनीभूत हो अवपात परिणत होवार संभावना रही 22 तारिख सकाळ पर्यंत पश्चिम उत्तर और पश्चिम दिग गति करने पर गतिपथ बदल धीरे धीरे उत्तर पूर्व दिगरे गति कर बांग्लादेश उपकूल आड़ को गति कर संभावना रही बोली पाणीपाग विभाग सूचना जारी कर समय ओडिशार जिलागुड़िकर पाग मुख्यतः शुखिला रहा अक्टोबर 23 रु आरंभ हो वर्षा 23 और 24 तारिख में उपकूल ओडिशार केतेक स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होवार संभावना रही केन्दुझर मयूरभंज अनुगुल ढेंकानाल कंधमाल रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी जिलार गोटे कि दुईटी स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होवार संभावना रही सेहीपरि अक्टोबर 24 और 25 तारिख में उपकूल ओडिशार केतेक स्थान में केन्दुझर मयूरभंज अनुगुल ढेंकानाल जिलार केतेक स्थान में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होवार संभावना रही भारतीय पाणीपाग विभाग भुवनेश्वर स्थित आंचलिक केन्द्र पक्षर सूचना जारी कर लघुचाप और यार अधिक तीव्रता प्रभाव में 22 तारिख में पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर गभीर समुद्र अंचल घंटा प्रति 45 रु 55 किमी बेगर पवन बहिबा सह उत्तर बंगोपसागर और संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर में 50 रु 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिब सेहीपरि 24 तारिख ओडिशा उपकूल पवन बेग घंटा प्रति 45 रु 65 किलोमीटर रही समय यह सबुज अंचल समुद्र अशांत अक्टोबर 22 तारिख पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर 23 तारिख पश्चिम केन्द्रीय संलग्न उत्तर बंगोपसागर और ओडिशा उपकूल मत्स्यजीवी को गभीर समुद्र मध्य को न जावाई परामर्श दी जाए आपण सतर्क रुहतु आपण अंचल बर्तमान पाणीपाग किपरि रोचे आमको कमेंट माध्यम जनातु ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज टाइम।